पहली बार कैमरे में कैप्चर की गई कुछ ऐसी वीडियो जिनमें भगवान शिव के चमत्कारों को देखा गया। नंबर 1, इस वीडियो को देखिए जिसमें चींटियों ने मिलकर भगवान शिव के शिवलिंग का निर्माण कर दिया। नंबर 2, जब कुछ लोग आसमान में कड़कती बिजली का वीडियो बना रहे थे तभी अचानक बादलों के बीच स्वयं भगवान शिव का शिवलिंग दिखाई दे दिया। नंबर 3, अब इस वीडियो को देखिए जब एक भक्त भगवान शिव के आगे उनके होने का प्रमाण मांगता है तो भगवान शिव कुछ इस तरह अपने भक्त के होश उड़ा देते हैं। हर हर महादेव।